शामली गांव में बाढ़ आ जाता है जिसमें एक नवजात बच्चा पानी में बह रहा था। अपनी माँ से प्यार करते हैं तो सब्सक्राइब कर दें। उधर शीला और गिरधारी का रो रो कर बुरा हाल हो जाता है। चीलू बिल्ला बारिश में भीगता हुआ सुपरमैन की तरह बच्चे को बचाता है और गोद उठाकर पोज देता है। पूरा सनी डियोल के माफिक हीरो लगता है। उधर शीला और गिरधारी बच्चे को ढूंढने निकलते हैं। इधर चीलू बच्चे का अच्छे से ख्याल रखता और मस्त नींद बच्चे को सोला देता है। उधर शीला और गिरधारी का हाल खराब था। इधर चीलू बच्चे को गोद में ले मस्त धीरे धीरे कदमों से रील बनाने की तरह जाता है और उधर शीला और गिरधारी दौड़ते हुए आते और बच्चे को लेते हैं। चिल्लू के लिए कमेंट कर दें।